जी, आपका नाम क्या है? अमित कुमार, बिहार हाजीपुर से। कैसा आपको लगा यहाँ पे? जो काफी अच्छा लगा मल्टीटेक में आकर के। यहाँ पे प्रॉपर तरीका से सिखाया जाता है। यहाँ पे प्रैक्टिकल सबसे ज्यादा होता है, थ्योरी थोड़ा बहुत। आप अगर ये कोई वीडियो देख रहा हो जी, और किसी को मल्टीटेक आना हो, क्या सजेशन देंगे? हम तो कहेंगे बेझिझक का है। बिल्कुल किसी तरह का यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे पहले डेमो ले, डेमो ले, डेमो क्लास ले, 1-2 क्लास करके उसके बाद अपना एडमिशन ले।